अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। आज हम बात करेंगे नॉइज़ पोल्यूशन और उसके सोर्सेज ऑफ नॉइज़ पोल्यूशन और उसके इफ़ेक्ट्स ऑफ नॉइज़ पोल्यूशन के बारे में। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। नॉइज़ पोल्यूशन की डेफिनेशन देखते हैं। नॉइज़ पोल्यूशन इज़ डिसप्लीजिंग और एक्सेसिव नॉइज़ दैट में डिस्टर्ब द एक्टिविटी और बैलेंस ऑफ ह्यूमन और एनिमल लाइफ। नॉइज़ मीन डिस्गस्ट और डिस्कम्फर्ट हेयरिंग फ्रॉम इन्वायरमेंट। शोर की आलूदगी नागवार या ज़रूरत से ज़्यादा शोर है जो इंसान या हैवानी ज़िंदगी की सरगर्मियाँ या तवाज़ुन को मुतासिर कर सकता है। शोर का मतलब है माहौल से सुनने में बेजारी या तकलीफ़ का पैदा होना। नेक्स्ट हम सोर्सेज ऑफ नॉइज़ पोल्यूशन देखते हैं जिसकी वजह से माहौल में नॉइज़ या शोर का पैदा होना होता है। मशीन्स, ट्रेन्स, ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम, एयरक्राफ्ट और मोटर व्हीकल्स, ये सब नॉइज़ पोल्यूशन की सोर्सेज हैं। नेक्स्ट है इसके अफेक्ट्स ऑफ नॉइज़ पोल्यूशन। अफेक्ट्स मतलब के असरात। नॉइज़ पोल्यूशन के असरात: हेयरिंग लॉस, हाई स्ट्रेस लेवल, हाइपरटेंशन, एग्रीगेशन, अनवांटेड साउंड कैन डैमेज साइकोलॉजिकल हेल्थ, अनोयंस। तो ये थे इनके असरात। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको ज़रूर लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।